अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम ग़ुलाम मुस्तफ़ा और मेरे चैनल का नाम ग़ुलाम मुस्तफ़ा बर्ड्स। सबसे पहले मेरे वो दोस्त जो मेरे चैनल पे न्यू आए हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन लाजमी क्लिक कर देना, क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो बनाऊंगा सबसे पहले दोस्तों वो आपके पास आएगी। अब देखो, जितनी ज़्यादा आप मेरी वीडियोस को देखते हो, शेयर करते हो, सब्सक्राइब करते हो, उतनी ज़्यादा हमारी हौसला अफजाई बढ़ती है। छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करते हैं कि यार हमारे चैनल को जो भी वीडियो देख रहा होता है वो लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करो, क्योंकि स्पेशल मालूमाती वीडियो हम आपके लिए बनाते हैं और ये मेरे ज़ाती राय होते हैं, मेरा ज़ाती तजर्बा है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा होता हूँ। हो सकता है कुछ दोस्तों का तजर्बात मुख्तलिफ हों, क्योंकि मेरा जो जावा बर्ड्स के हवाले से तजर्बा है वो मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। अब जावा की मैं आपको अक़साम बताता चलूँ। सबसे पहले ग्रे जावा के बाद सिल्वर जावा के बाद वाइट जावा के बाद फान जावा, और उसके बाद भी बहुत सी ऐसी नई म्यूटेशन आ गई जो कास्टली हैं। जो मेन जावा की किस्म है उसमें ग्रे, सिल्वर और वाइट है। ये माशाल्लाह ज़बरदस्त म्यूटेशन है और इनका रिज़ल्ट भी अच्छा होता है। दोस्तों, टॉपिक की तरफ आते हैं। आज मैं अपने ब्रीडिंग सीज़न की नई और दूसरी वीडियो बना रहा हूँ। अब मैंने थोड़ा सा एंगल चेंज किया, आपको जूम करके अपना सेटअप दिखा रहा हूँ। देखो माशाल्लाह कितना मैंने अपना वीआईपी सेटअप जावा बर्ड्स का तैयार किया हुआ है, और कुछ देर के लिए मैं खामोश हूँगा, आप इनकी आवाज़ें सुनना। माशाल्लाह कितना ये खुश हो रही हैं, एंजॉय कर रही हैं इस मौसम को। बरसात का मौसम है और बहुत खुश हैं और ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है। आप देख रहे हो कि कुछ बर्ड जो हैं मटकियों में से निकल रहे हैं। मैं थोड़े से जूम करके दिखाता हूँ। ये देखो ग्रे जावा ये मटकी में है, बाहर आ रही है, दोबारा मटकी के अंदर चली गई। माशाल्लाह ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो गया है, इस वजह से अब ये मटकियों में आना जाना शुरू हो गई हैं। जावा सबसे पहले और सबसे बड़ी खूबी, आप जावा की जितनी ज़्यादा केयर करोगे जावा उतनी अच्छी ब्रीड करेगा। आप जितनी जावा को अच्छी खुराक दोगे उतनी ज़्यादा अच्छी ये ब्रीड करेगा, क्योंकि जावा की ब्रीडिंग का सारा जो दारोमदार इन सारे इसकी खुराक के ऊपर है। अगर आप इसे अच्छी खुराक नहीं दोगे जो ब्रीडिंग लेवल की होगी तो ये ब्रीड नहीं करेगा, क्योंकि बड़ा नफीस परिंदा होता है और हमारे माहौल में ये घुल मिल जाता है, मिक्सअप हो जाता है। तो इसलिए कोशिश करो जावा की अच्छी से अच्छी खुराक दो। और मैंने अपने चैनल के ऊपर जावा बर्ड्स के हवाले से बहुत सारी मालूमाती वीडियो लगाई हुई हैं। जो भी शख्स मेरे चैनल को देखता है मैं उसे रिक्वेस्ट करूँगा, जो भी उसे मालूमात चाहिए, लास्ट ईयर सन 2023-24 की मैंने मुकम्मल वीडियोस लगाई हुई हैं जावा बर्ड्स के हवाले से। आप उसके ऊपर मुताला करो, देखो कि मैंने जावा से किस तरह ब्रीड ली, उनके एग कितने दिनों में आए, कितने एग जावा देती है, उसके बाद बच्चों की ग्रोथ कैसे होती है। इंशाल्लाह अब भी न्यू सीज़न में भी, अपकमिंग जो सीज़न चल रहा है इसमें भी इंशाल्लाह मैं आपको उससे भी बहुत ज़्यादा बेहतर मालूमात दूंगा। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये होता है। कल मेरे एक दोस्त ने रिक्वेस्ट की, मुझे मैसेज किया, उसने कहा सर कि आप रोज़ाना वीडियो बनाया करो। इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी, रोज़ाना तो नहीं, बहरहाल जितनी जल्दी मुमकिन होगा मैं आपको नई से नई वीडियो बना के जावा बर्ड्स के हवाले से शेयर करूँगा। मेरे चैनल का बनाने का मकसद भी जावा बर्ड्स के हवाले से मालूमात देना है। माशाल्लाह आप देखो कितनी फ्रेश जावा और कितनी इंजॉय करेंगे। थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ, ये देखो माशाल्लाह बिल्कुल सेहतमंद और फ्रेश। इंशाल्लाह ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है और जैसे जैसे ब्रीडिंग सीज़न आगे बढ़ता जाएगा मैं आप दोस्तों को वीडियो शेयर करता रहूँगा। इन्होंने मटकियों में नेस्टिंग बना ली है, इंशाल्लाह नेस्टिंग के हवाले से भी मैं आपको वीडियो बना के शेयर करूँगा और इनका नेस्टिंग मटीरियल भी आपको दिखाऊँगा कि मैं इन्हें नेस्टिंग में क्या दे रहा हूँ जिसमें ये जाकर अपने घोंसले बनाते हैं। दोस्तों ये सब चीज़ें सब स्पेशली आप दोस्तों को मालूमात के लिए भेज रहा होता हूँ। हर बंदे का एक अपना ज़ाती तजर्बा होता है, मैं अपने जो ज़ाती तजर्बा जावा बर्ड्स के हवाले से है वो शेयर करता रहता हूँ। माशाल्लाह पिछले साल मेरे पास पेयर कम थे, अब माशाल्लाह जो नई ब्रीड आई वो भी पट्ठे जवान हो गए, तो अब वो इस क्लच में वो भी शामिल हो गए हैं। इंशाल्लाह इससे भी अच्छी ब्रीड आएगी तो मज़ीद इंशाल्लाह हम इसे और भी बढ़ाएंगे। ओके दोस्तों, तमाम दोस्तों का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।